जीवन बच्चों की या बड़े को भी चेस्ट में प्रॉब्लम होता है, ब्रोंकाइटिस टाइप होता है, जिनको झिल्ली में प्रॉब्लम होते हैं, उनके लिए कुछ योग क्रिया और प्राणायाम बताएंगे, जिसके द्वारा आप इसके ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं या रोकथाम लगा सकते हैं। शुरुआत हमने श्वासोक्रिया द्वारा शुरू करेंगे। दोनों हाथ को फैला देंगे। अगर सुबह में कर रहे हो आप, सूरज की किरणें भी सामने भी आप कर सकते हो, बहुत अच्छा लगेगा। और इसमें विटामिन डी की भी कमी पूरी होगी आपको। श्वास भरते पीछे की ओर झुकेंगे, श्वास छोड़ते हुए हाथ को उल्टा कर देंगे और थोड़ा सा सामने झुकेंगे। 5 to 6 टाइम करेंगे। पूरा श्वास भरेंगे और श्वास छोड़ेंगे। पूरा श्वास भरेंगे, श्वास छोड़ेंगे, श्वास भरेंगे, श्वास छोड़ेंगे। रिलैक्स हो जाए। इसके बाद हम जो सेकेंड स्टेप करेंगे, दोनों हाथ को हम चेस्ट की साइड में रखेंगे, हथेली आपका सामने की ओर रहेंगे। श्वास भरते इसको आगे करेंगे, श्वास छोड़ते हुए चेस्ट की ओर लाएंगे। श्वास भरते हुए आगे की ओर लाएंगे, श्वास छोड़ते हुए सामने लेंगे। 5 to 6 टाइम्स करेंगे। रिलैक्स हो जाए। अब हम करेंगे भस्त्रिका। खड़े को भी कर सकते हैं, हम बैठ के भी कर सकते हैं, और हम खड़े होके करेंगे। ठीक है ना? जिनको जो सहन शक्ति है उस हिसाब से करेंगे। दोनों हाथ को चेस्ट की ओर रखेंगे और श्वास भरते हुए आगे की ओर जाएंगे, श्वास छोड़ते हुए सामने की ओर आएंगे। आगे की ओर जाएंगे, सामने की ओर, आगे की ओर जाएंगे, सामने की ओर, आगे की ओर जाएंगे। श्वास भरेंगे आगे, श्वास छोड़ते पीछे। आपने इस प्रक्रिया को 23 टाइम्स में करना। आपके शरीर के अंदर बहुत सारी ऊर्जा पैदा होगी। रिलैक्स हो जाए। इसके बाद हम करेंगे शंख चालन क्रिया। दोनों हाथ को इस पोजीशन में आप रखेंगे और छोटी सी गैप होएगा, जैसे कि हम शंख बजाते हैं, इस हिसाब से हम शंख बजाने की कोशिश करेंगे। जैसे कि गुब्बारे फुलाते हैं, और ऐसे हम कम से कम 10 टाइम्स, सुबह शाम 10 टाइम्स हम इस प्रक्रिया को करेंगे। इसको बैठ के भी कर सकते हैं और आप खड़े होकर भी कर सकते हो। इसमें सीटी की तरफ आवाज आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। आपको चेस्ट पूरा क्लियर होगा। इसमें फेफड़े पूरा श्वास भरेगा और आपको फेफड़े बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बिल्कुल फेफड़े में कोई समस्या नहीं रहेगा। आपको इम्यून सिस्टम भी ठीक करने के लिए बहुत अच्छा प्रक्रिया। रिलैक्स हो जाए। इसके बाद सीधा चलेंगे हम सर्वांगासन की ओर। सर्वांगासन में आपको पूरा जो ब्लड चेस्ट की ओर आ जाते हैं और आपका जो चेस्ट की धोती की तरफ हो जाते हैं, चेस्ट को धोती की तरफ हो जाते हैं। पहले दोनों हाथ को कमर में रखेंगे और दोनों पैर को पूरा ऊपर उठा देंगे और पैर की जो अंगूठा है वो नाक की बराबर रहेंगे। पैर की अंगूठा जो नाक की बराबर रहेंगे, और आपको इस पोजीशन में पूरा 5 मिनट रुकना है। पूरा 5 मिनट इस पोजीशन में आपको रुकना है। सर्वांगासन सर्व अंग का आसन, इसलिए इसको सर्वांगासन कहा जाता है। पूरा शरीर का आपको एक्सरसाइज हो जाएगा। इसमें चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, बहुत अच्छा इसमें एक
प्रभाव डालते हैं। कमर की समस्या भी आपको दूर होते हैं, हजम शक्ति भी इसमें बढ़ते हैं। आपको श्वास के रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम है उसको दूर करने के लिए बहुत अच्छा सहायक होता है। सर्वांगासन के तुरंत बाद आपको हलासन करना चाहिए। हलासन पोजीशन में हो जाएंगे, दोनों पैर को पीछे ले जाएंगे, हाथ को आगे की ओर ले जाएंगे। हलासन में भी आप 5 मिनट से ज्यादा नहीं तो 2 मिनट तो कम से कम रुक सकते हो आप। दोनों पैर जमीन में टच हो जाएगा, दोनों हथेली आपको पीछे की ओर। सर्वांगासन के तुरंत बाद हलासन करना चाहिए। हलासन में आपको जो ब्लड चेस्ट की ओर दिया वो कमर की ओर आ जाएंगे। अभी हलासन के तुरंत बाद आपको मत्स्यासन करना चाहिए। मत्स्यासन भी, अब मत्स्यासन में आपका शरीर की ब्लड नीचे की ओर हो जाएंगे। चेस्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम के लिए मत्स्यासन बहुत उत्तम एक्सरसाइज है, बहुत अच्छा योग है। ये पूरा शरीर को मत्स्य की तरफ, मछली की तरफ रखने पड़ता है। आपको टॉन्सिल से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम, चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हल करने में बहुत ही उत्तम एक्सरसाइज है। शरीर को पूरा बेंड रहेगा, गर्दन को थोड़ा सा पीछे की ओर मुड़ेगा और आपको चेस्ट हाफ राउंड में घूमेगा। दोनों हाथ को आप दोनों पैर की अंगूठी पकड़ के और दोनों हाथ को आप जमीन में टच करो। मत्स्यासन। मत्स्यासन के बाद आप करेंगे उष्ट्रासन। उष्ट्रासन भी आपको चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम को हल करने के लिए बहुत ही उत्तम उपाय है। दोनों हाथ को पहले कमर की ओर, फिर अब नीचे दोनों एड़ी को पकड़ेंगे। गर्दन के नीचे की ओर झुकाएंगे, पेट को आगे की ओर थोड़ा सा कर देंगे। गले से प्रॉब्लम भी आपको हल होता है, चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम भी इसमें हल होता है। बहुत अच्छा एक्सरसाइज है ये। पूरा प्रक्रिया जो आपको करा रहा है, जिनको चेस्ट में प्रॉब्लम रहते हैं उन बच्चों के लिए, बड़े के लिए, सबके लिए है। चेस्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम, ये पूरा एक्सरसाइज कीजिए, आपको 1 महीने के अंदर रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। आप 6 महीने में आपको अगर इनहेलर चल रहा है तो इनहेलर बंद हो जाएगा आपको, इवन कि आप मेडिसिन भी बंद हो सकते हैं अगर आप रेगुलरिटी रखोगे तो। इसके बाद हम करेंगे चक्रासन। चक्रासन करेंगे। चक्रासन में भी आपको छाती से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व होने में सहायक है। चक्रासन शरीर की क्षमता बढ़ाते हैं, अर्थात आप थोड़ी दौड़ने के बाद जो आपके अंदर श्वास की प्रॉब्लम आ जाते हैं तो लगातार चक्रासन करने के बाद आपको पूरा लाभ होएगा उसमें। अर्थात जहां आप 10 मिनट दौड़ सकते हो, चक्रासन के बाद आप 15 मिनट भी दौड़ सकते हो, तभी भी आप थकोगे नहीं। अंतिम में एक एक्सरसाइज आपको करा रहा हूं, स्विमिंग पोज। आजकल बच्चे नदी में नहीं उतारते हैं, ना तालाब है, ना स्विमिंग पूल भी सारे उपलब्ध है, तो इसलिए स्विमिंग पोज इज द बेस्ट एक्सरसाइज फॉर चेस्ट प्रॉब्लम।
स्विमिंग से आपको चेस्ट रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम आपको हो रहा है। अगर ऐसे आप 6 महीने तक लगातार करते रहेंगे तो आपको चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हल होने में बहुत ज़्यादा सहायक रहेंगे। आप इसको करते रहिए। इस वीडियो को अच्छा लगे आप इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जो लोग नए इस हमारे यूट्यूब चैनल में आए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करें कि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके।